हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग। आज हम आप लोगों को इस शॉर्ट वीडियो के माध्यम से बताने वाले हैं। ये देखिए, हमारे खेतों में सरसों का फसल लगा हुआ है। अब इसके बारे में हमने आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से कुछ जानकारी देने का प्रयास किया। जैसा कि आप लोग जानते हैं, आप लोग का यूपी बोर्ड का प्रैक्टिकल एग्ज़ाम आ रहा है, तो उसमें वाइवा से संबंधित कुछ क्वेश्चन बनेंगे। पूछ लिया जाएगा कि सरसों में कितने बाह्य दलपुंज पाए जाते हैं और कितने दलपुंज पाए जाते हैं। आप लोग कमेंट बॉक्स में उत्तर बताएंगे। सरसों किस कुल का पौधा है। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो।